channel. My name is Ashish Garg and we will be continuing our topic on phase diagram. This is the fourth lecture in the series. In the third lecture, we have seen that the determination of the water content by we have seven methods, and for determination of the unit weight, we have seen around five methods. Today, we are going to do the index properties of the soil. From this portion, mainly you have been asked two or three questions in around 4 years. Three questions in 4 years. Basically, from this portion, you have been asked question from the grain size distribution only, descriptive type question, not a numerical type. So if you know these descriptive type question, statement type question, you can easily solve them. So starting with our new topic, index properties of soil. As the name suggests, index. When we have any book, there is a content or index given in the book. So in similar manner, here we have index properties of soil. We have the index of soil, which will help us to access the engineering behavior of the soil. So to study these properties are very important to us. What are the index properties of soil, which helps to access the engineering properties of soil? Engineering properties or index properties में basic difference क्या है? Index properties help करती है आपको engineering property तक पहुंचने में. वो engineering property itself नहीं है. जैसे engineering property आपकी होती है bearing capacity of soil, या फिर आपकी जैसे settlement होती है, that is also a engineering property, या फिर आपकी shear strength, या फिर general strength. These are the engineering property of soil, and these property we study using, like we have separate chapter for shear strength of soil. For bearing capacity also we have separate chapter. So for each of them we have separate chapter to study. But for index properties, we classify the index properties mainly in two terms, or you can say these are broadly classified into two categories, index properties. First one is the grain size, and the second one is the aggregate related property. What are these? First one is the soil grain properties. As the name suggests, only grain. So as the name suggests, आप individual grain की बात कर रहे हो, तो individual grain से जो property होती है उसकी बात कर रहे हो, और second property है aggregate soil properties. आप complete aggregate consider कर रहे हो यहाँ पे. We have these two properties that we read in the index properties of soil. Now mainly जो आपका soil grain properties है, तो ग्रेन प्रॉपर्टीज हमने जब स्टार्टिंग की थी ओरिजिन ऑफ सॉइल से, तब भी बताया था मैंने, यदि आप सिंगल ग्रेन की बात करोगे, इफ़ यू हैव एनी सिंगल ग्रेन, यू नो दैट देर इज नो बॉन्ड, देन दे माइट बी कोर्स ग्रेन सॉइल, देन ओनली दे वर बी कोर्स ग्रेन सॉइल. नाउ टू स्टडी दिस कोर्स ग्रेन सॉइल, हाउ वी विल स्टडी दिस coarse grain soil, we take them to our lab and try to find out the shape and size of soil. We can see easily, आप grain लेके आओगे field से, तो आप उसकी shape और size देख सकते हो, निकाल सकते हो, आप उसकी composition बता सकते हो. You can find out the composition of the soil or mineral composition of the soil. And third, you can tell that these are independent of soil formation. The soil thus formed is independent of soil formation, because जो आपके grains होते हैं, जो individual grains होते हैं, वो soil
कैसे फॉर्म हुई है उसके ऊपर मैटर नहीं करती है। तो दीज आर इंडिपेंडेंट ऑफ सोयल फॉर्मेशन, दीज आर इंडिपेंडेंट ऑफ सोयल फॉर्मेशन। नाउ वी हैव एग्रीगेट सोयल प्रॉपर्टीज, एज द नेम सजेस्ट एग्रीगेट। तो हम एक पार्टिकल को नहीं पढ़ के कंप्लीट एग्रीगेट को पढ़ते हैं। जैसे यदि मैं आपको ये सोयल सैंपल दिखाऊं, तो ये हमारा एग्रीगेट है इसके अंदर। तो एग्रीगेट प्रॉपर्टीज आपके, यदि इसके कॉरस्पॉन्डिंग देखोगे, इसके अगेंस्ट में देखोगे आप, तो आपको पता चलेगा जो ये है एग्रीगेट प्रॉपर्टीज, वो डिपेंड करती हैं उसके सोयल फॉर्मेशन के ऊपर। हाउ डज द सोयल फॉर्म, उसकी सोयल की हिस्ट्री के ऊपर, मतलब कि सोयल हिस्ट्री में पास्ट में इफ देर इज एनी स्ट्रेसिस ओवर द सोयल, मतलब इसके ऊपर कोई प्रेशर था या कोई स्ट्रक्चर था या नहीं था, उस चीज़ के ऊपर डिपेंड करेगी सोयल एग्रीगेट प्रॉपर्टीज आपकी। और जो इसमें सेकंड पॉइंट जो है आपका, बेसिकली यदि आपको ये प्रॉपर्टी चेक करनी है, यदि आपको इसकी स्ट्रेस हिस्ट्री निकालनी है, मान लिया स्ट्रेस हिस्ट्री, तो ये आप कैसे करोगे, आप फील्ड में जाओगे, इसका सैंपल लेके आओगे, तो ये बेसिकली अनडिस्टर्ब सैंपल होना चाहिए। दिस शुड बी अवर अनडिस्टर्ब सैंपल, अनडिस्टर्ब्ड सैंपल। वाइल इसके लिए जब आप जाते हो, जब तो अनडिस्टर्ब्ड सैंपल कलेक्ट करके आप फील्ड से लेके आते हो, जबकि आप ग्रेन प्रॉपर्टीज यदि सिंपली निकालते हो तो आप डिस्टर्ब्ड सैंपल लेके आते हो। क्योंकि डिस्टर्ब्ड क्यों, क्योंकि आपको एक ग्रेन की प्रॉपर्टी पढ़नी है, तो वो आप माइक्रोस्कोप में पढ़ोगे या जैसे भी पढ़ोगे, तो सिंगल ग्रेन को आपको डिस्टर्ब्ड सैंपल ही मिलेगा। तो आप डिस्टर्ब्ड सैंपल भी लेके आ सकते हो और उसकी प्रॉपर्टीज को पढ़ सकते हो। तो मेन डिफरेंस है, इट रिक्वायर्स डिस्टर्ब्ड सैंपल एंड इट रिक्वायर्स अनडिस्टर्ब्ड सैंपल फॉर द स्टडी ऑफ देयर बिहेवियर। सो ये थी हमारी दोनों ग्रेन, सोयल ग्रेन प्रॉपर्टीज एंड द सोयल एग्रीगेट प्रॉपर्टी ऑन द बेसिस ऑफ इंडेक्स प्रॉपर्टीज। अब इंडेक्स प्रॉपर्टीज को ही हम एक क्लासिफिकेशन हो रहे हैं, यदि उनकी प्रॉपर्टीज के भी बेसिस के ऊपर डिफाइन करते हैं, तो इंडेक्स प्रॉपर्टीज में आपको एक क्लासिफिकेशन और मिलती है, जिसे हम फाइन ग्रेन सोयल की क्लासिफिकेशन और कोर्स ग्रेन सोयल की क्लासिफिकेशन भी बोलते हैं। बेसिकली वो क्लासिफिकेशन इस पॉइंट ऑफ व्यू से है कि आपके अंदर, जैसे आपके सोयल के अंदर कोर्स ग्रेन में कौन कौन सी डिफरेंट प्रॉपर्टीज है। जैसे मैं बताता हूँ, अभी सेकेंड क्लासिफिकेशन की बात करें, तो सेकेंड क्लासिफिकेशन की बात करें इंडेक्स प्रॉपर्टीज की, प्रॉपर्टीज हैं ये कुछ जो इंडेक्स प्रॉपर्टी से डिराइव्ड है फॉर कोर्स ग्रेन सोयल एंड फाइन ग्रेन सोयल, एंड फाइन ग्रेन सोयल, इन फाइन ग्रेन सोयल। यदि ऑन द बेसिस ऑफ प्रॉपर्टीज ऑफ द ग्रेन साइज एंड ग्रेन एग्रीगेट साइज वी डिफाइन द ग्रेन, वी डिफाइन द ग्रेन साइज, वी डिफाइन द ग्रेन शेप ऑफ द सोयल, दैट इज योर फर्स्ट प्रॉपर्टी। वी कैन डिफाइन द ग्रेन साइज डिस्ट्रीब्यूशन, ग्रेन साइज डिस्ट्रीब्यूशन, वी कैन डिफाइन द ग्रेन साइज डिस्ट्रीब्यूशन। हम ग्रेन साइज डिस्ट्रीब्यूशन भी निकाल सकते हैं यदि हम सोयल ग्रेन की प्रॉपर्टी वहाँ अब पढ़ लेते हैं, तो वी कैन कैलकुलेट ग्रेन साइज डिस्ट्रीब्यूशन। वी कैन ऑल्सो स्टडी रिलेटिव डेंसिटी, रिलेटिव डेंसिटी। दीज ऑल प्रॉपर्टीज आर सिग्निफिकेंट फॉर कोर्स ग्रेन सोयल ओनली, वी कैन सी दीज आर सिग्निफिकेंट फॉर कोर्स ग्रेन ओनली। जो हमने ग्रेन प्रॉपर्टीज वहाँ पर देखी भी है, सोयल ग्रेन प्रॉपर्टी एंड द सोयल एग्रीगेट प्रॉपर्टीज, इन ग्रेन प्रॉपर्टीज वी हैव सिग्निफिकेंस फॉर द कोर्स ग्रेन, बिकॉज फाइन ग्रेन प्रॉपर्टीज आर इन्फ्लुएंस्ड मोस्टली बाई द वॉटर, सो दोज प्रॉपर्टीज कैन नॉट बी स्टडीड विद द हेल्प ऑफ द सिंगल ग्रेन। हेयर इन द फाइन ग्रेन प्रॉपर्टी वी हैव मेन स्टडी ऑफ एटरबर्ग लिमिट्स या फिर एटरबर्ग कंसिस्टेंसी लिमिट्स, एटरबर्ग या फिर कंसिस्टेंसी लिमिट्स। वी विल स्टडी दिस हेयर टूडे, वी विल स्टडी मेनली दिस पार्ट कोर्स ग्रेन सोयल, एंड वी विल सी द ग्रेन साइज डिस्ट्रीब्यूशन एंड द सेडिमेंटेशन एनालिसिस इज ऑल्सो, वी ऑल्सो ट्राई टू फिनिश द सेडिमेंटेशन एनालिसिस। सेडिमेंटेशन एनालिसिस से जो क्वेश्चन हैं यदि बात करें, वो कन्वेंशनल क्वेश्चन हैं। सेडिमेंटेशन एनालिसिस से कन्वेंशनल क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं, आपके जो
यदि डिस्क्रिप्टिव टाइप क्वेश्चन की बात करें तो बहुत ही कम पूछे जाते हैं, मतलब कि बहुत ज़्यादा ही कम पूछे जाते हैं। आपको कन्वेंशनल में ही ये टॉपिक पूछा जाता है, तो वो टॉपिक उन्हीं लोगों के लिए है जो ESC कन्वेंशनल या फिर कोई जो कन्वेंशनल एग्ज़ाम होते हैं उसमें उसकी उसकी तैयारी कर रहा हो, अदरवाइज़ वो प्रॉपर्टी डिस्क्रिप्टिव टाइप के लिए कुछ काम करनी है। तो शुरू करते हैं, पहले हम ग्रेन शेप से, ग्रेन शेप बेसिकली जब आप सोयल सैंपल लेके आते हो फील्ड से, तो आपको डिफरेंट जब जो इंडिविजुअल ग्रेन होगा उसकी डिफरेंट डिफरेंट शेप मिल सकती है। जैसे आपको कुछ ऐसी शेप मिल सकती है, या फिर आपको कुछ ऐसी शेप मिल सकती है, या कुछ ऐसी शेप मिल सकती है, या कुछ ऐसी शेप मिल सकती है, मतलब आपको डिफरेंट शेप ऑफ ग्रेन्स आपको मिल सकते हैं, डिफरेंट शेप ऑफ ग्रेन्स आपको मिल सकते हैं। तो इस शेप को जनरली हम बोलते हैं, इस शेप को बोलते हैं हम एंगुलर शेप, इसको बोलते हैं सब एंगुलर, दिस इज कॉल्ड सब एंगुलर, एंड दिस इज सब सर्कुलर और सब और वी कैन से दिस एज सब सर्कुलर यू कैन से, एंड दिस इज स्फेरिकल, या फिर इसको आप सब स्फेरिकल बोल लो, दिस इज सब स्फेरिकल। सो वी हैव दिस फोर डिफरेंट शेप्स डेट कैन बी ऑब्टेन फ्रॉम द सोयल सैंपल। अब इसमें जो आपको ध्यान रखना है, हायर एंगुलरिटी नंबर जो होता है, एक एंगुलरिटी नंबर डिफाइन करते हैं हम। एंगुलरिटी नंबर आपको बताता है कितना एंगुलर है, मतलब जैसे कितने कॉर्नर्स हैं या फिर राउंड से कितना फार अवे है। जैसे राउंड है, स्फेरिकल है, तो उससे कितना ज़्यादा फार है। तो हायर एंगुलरिटी नंबर आपको क्या बताता है, वैसे जनरली हायर एंगुलरिटी नंबर बताता है हायर शेयर स्ट्रेंथ ऑफ द सोयल, इट टेल्स अस हायर शेयर स्ट्रेंथ ऑफ द सोयल, हायर एंगुलरिटी नंबर टेल्स हायर शेयर स्ट्रेंथ ऑफ द सोयल, हायर शेयर स्ट्रेंथ ऑफ द सोयल मतलब कि उसकी स्ट्रेंथ ज़्यादा होगी आपकी एज कम्पेयर टू दी राउंडेड शेप और स्फेरिकल शेप ऑफ सोयल। सो ग्रेन शेप में आप जब स्टडी करते हो तो आप एंगुलरिटी नंबर को निकालते हो, जिससे आप डिसाइड करते हो शेयर स्ट्रेंथ ऑफ दी सोयल। और इसमें बेसिकली यदि ये जो शेप्स आपको मिली है मेनली कोर्स ग्रेन सोयल्स के लिए होती हैं, दी शेप्स आर फॉर कोर्स ग्रेन सोयल। वी नो डैट फाइन ग्रेन सोयल हैज़ अ प्लेट लाइक स्ट्रक्चर, फाइन ग्रेन सोयल हैज़ अ प्लेट लाइक स्ट्रक्चर और फ्लेकी स्ट्रक्चर भी बोलते हैं उसे हम, क्योंकि बेसिकली उसको आप प्लेट लाइक या फ्लेकी इसलिए बोलते हो क्योंकि वो एक कॉम्प्रेस स्ट्रक्चर होता है, नॉट एज लाइक इन द कोर्स ग्रेन सोयल। सो वी हैव फाइन ग्रेन सोयल, लेट मी राइट इट हियर ऑल्सो, फाइन ग्रेन सोयल हैज फ्लेकी स्ट्रक्चर फाइन ग्रेन सोयल हैज फ्लेकी स्ट्रक्चर। सो ये तो हमारा ग्रेन शेप की बात होगी। अब बात करते हैं दूसरा टॉपिक, ग्रेन साइज। हम पढ़ते हैं ग्रेन साइज। अब बेसिकली सोयल को हम ग्रेन साइज की हेल्प से क्लासीफाई, सोयल को ग्रेन साइज की हेल्प से क्लासीफाई कर सकते हैं हम, जैसे हम इंडेक्स प्रॉपर्टी की हेल्प से सोयल की क्लासिफिकेशन करते हैं। इन सिमिलर मैनर वी कैन क्लासीफाई द सोयल विद द हेल्प ऑफ ग्रेन साइज। नाउ इफ वी सी द क्लासिफिकेशन ऑफ सोयल, वी हैव बोल्डर्स, वी हैव कोबल्स, देन वी हैव क्लासिफिकेशन फॉर कोर्स ग्रेन सोयल, and then we have classification for fine grain soil. For boulders we have size greater than 300 mm, while in cobbles we have size of 80 to 300 mm. In case of coarse grain soil we have gravel and sand. So size of gravel lies between 4.75 mm to 80 mm. ये साइज आपको जनरल पता होने चाहिए
याद हो तो अच्छा है, वरना पूरी सॉइल मैकेनिक्स में आपको ये साइज आपको बार बार आएंगे, ग्रेवल आएगा, सैंड आएगा, सिल्ट आएगी, तो आपको साइज बता दो बेटर है, अदरवाइज कोई प्रॉब्लम नहीं है यदि आपको ये साइज पता नहीं है तो। सिमिलरली फाइन ग्रेन सॉइल क्लासिफाई करते हैं सिल्ट में एंड क्ले में। क्ले में सिल्ट हैज साइज ऑफ 4.75 mm टू 2 माइक्रोमीटर एंड क्ले हैज साइज ऑफ लेस देन 2 माइक्रोमीटर। क्ले हैज साइज ऑफ लेस देन 2 माइक्रोमीटर। सैंड कैन फर्दर बी क्लासिफाइड इन टू कोर सैंड, मीडियम सैंड एंड फाइन सैंड। ये क्वेश्चन पूछा जाएगा आपसे मेनली स्मॉल एग्जाम्स में, एसएससी जेई में या स्टेट पीएससी में पूछ लेंगे, व्हाट इज द साइज रेंज ऑफ कोर्स पार्टिकल, तो उसके लिए आप वो लिख लीजिए। ये होता है आपका 2 mm टू 4.75 mm, और ये होता है आपका मीडियम साइज जो है 0.475 mm टू 2 mm, एंड द रिमेनिंग विल बी अवर 75 माइक्रोमीटर टू 0.475 mm। दिस इज द साइज ऑफ फाइन सैंड। सो दीज आर द क्लासिफिकेशन और दीज आर दी ग्रेन, ऑन द बेसिस ऑफ ग्रेन साइज वी कैन क्लासीफाई द सॉइल लाइक दिस। नाउ मूविंग टू द अवर थर्ड पैरामीटर, दैट इज ग्रेन साइज डिस्ट्रीब्यूशन और पार्टिकल साइज डिस्ट्रीब्यूशन, और पार्टिकल साइज डिस्ट्रीब्यूशन नाम में ही है। आपको करना क्या है, आप सॉइल लेके आओगे ग्राउंड से, तो उस सॉइल को आपको डिफरेंट डिफरेंट ग्रेन्स के अकॉर्डिंग डिफरेंट डिफरेंट सोयल मास आपको मिलेगा। आपको वो सोयल मास निकालना है, उसके हेल्प से आपको एक टेबल बनानी है, और उस टेबल से आप एक चार्ट डिराइव करेंगे, जिसे हम ग्रेन साइज डिस्ट्रीब्यूशन चार्ट बोलेंगे या पार्टिकल साइज डिस्ट्रीब्यूशन चार्ट बोलेंगे। ये प्रोसेस कैसे होगा ये देखते हैं। यहाँ पे थर्ड है हमारे पास ग्रेन साइज डिस्ट्रीब्यूशन, या ग्रेन साइज आप एनालिसिस भी बोल सकते हो इसको, ग्रेन साइज एनालिसिस। इसमें बेसिकली क्या है, जैसे आप अब सोयल सैंपल लेके आए ग्राउंड से, सोयल कोई भी सोयल सैंपल लेके आओगे आप, जब इसमें वैसे एक क्लासिफिकेशन करते हैं हम, पहले इसमें क्लासिफिकेशन करते हैं। जैसे हमारे पास होता है सीव एनालिसिस, एक क्लासिफिकेशन होती है सीव एनालिसिस, एक होती है सेडिमेंटेशन। सीव एनालिसिस से क्या मतलब है और सेडिमेंटेशन मेथड से क्या मतलब है, जिसे हम ग्रेन साइज डिस्ट्रीब्यूशन करेंगे। बेसिकली इन सीव एनालिसिस वी यूज सीव्स। सीव्स क्या होती हैं, जो आपकी जो ये जो नेट है आपका, जो घर में चाय बनाते वक्त आप छालनी यूज करते हो, उसको सीव बोलते हैं, जो उसका साइज होता है ना उसी को ही सीव बोलते हो। जैसे आप स्क्वेयर्स देख रहे हो, ये स्क्वेयर्स को ही सीव बोलते हो। जैसे कि किसी स्क्वेयर का साइज 80 mm है, तो उसका मतलब साइड ऑफ स्क्वेयर 80 mm होगा, नहीं उसका मतलब साइड ऑफ स्क्वेयर 80 mm नहीं होगा, उसका मतलब होगा जो कोई सर्कल अंदर है उसके, इंस्क्राइब सर्कल का साइज जो है उसका जो डायमीटर होगा वो साइज आपको सीव साइज होगा। ये जो डी है आपका यही होगा आपका सीव साइज। ये इंटरव्यू वगैरह में पूछेंगे वैसे कोई काम का नहीं है, तो ये आपका सीव साइज होगा। और ये किस पार्टिकल्स के लिए यूज कर सकते हो, किस साइज के लिए यूज कर सकते हो आप, बेसिकली ये आप यूज करते हो कोर्स ग्रेन सोयल्स के लिए। दिस वी विल यूज फॉर कोर्स ग्रेन सोयल। कोर्स ग्रेन सोयल हैविंग साइज ऑफ 4.75 mm टू 80 माइक्रोमीटर। 4.75 या फिर आप 4.75 नहीं, 75 माइक्रोमीटर टू 80 mm, 75 माइक्रोमीटर टू 80 mm, उन साइज के लिए हम इसको यूज कर सकते हैं। लेकिन जो आपका यहाँ पर ये जो 75 माइक्रोमीटर है, जनरली उसके लिए सेडिमेंटेशन एनालिसिस यूज होता है फॉर साइज लेस देन 4.75 mm अप टू नॉट ग्रेटर देन और नॉट लेस देन 2 माइक्रोमीटर, नॉट लेस देन 2 माइक्रोमीटर वी यूज सेडिमेंटेशन एनालिसिस।
we use sedimentation analysis or for sizes greater less than 4.75 mm. तो सीव एनालिसिस के बेस पे हमारे पास फर्दर टू क्लासिफिकेशन है. सीव एनालिसिस के बेस पे फर्दर हम टू क्लासिफिकेशन है. वन इज द ग्रेवल और कोर्स सीव, ग्रेवल एंड कोर्स सीव. एंड द सेकंड वन इज अवर सैंड, सैंड और फाइन सीव. सैंडी, इसको बेसिकली सैंड क्योंकि ग्रेवल की कंपैरिजन में तो शायद छोटा है, तो उसको इस वे से फाइन बोल रहे हैं, ना कि फाइन सोयल बोल रहे हैं, फाइन सीव बोल रहे हैं हम यहाँ पे, ताकि साइज जो है सीव का वो फाइन है एज कम्पेयर टू जो बेसिकली इसमें जो सीव है हमारे पास वो मेनली फाइव सीव होती है जिनका साइज 80 एमएम से शुरू होता है. 80 एमएम होता है, 40 देन 20 10 एंड 4.75 एमएम, ये साइजेस होते हैं. और फाइन सीव के साइजेस 2 mm, 1 micrometer, 600 micrometer, 470, 5 round, I think 220, इसका half, 230 के round, and similarly 150, then we have 75, this way we have been sizes assigned, this is 425, this is 425 and this is 212, 150. And 150, these are our six sieves, which is known as fine sieve. So with the help of these sieves, we are trying to find the what is the weight of soil corresponding to that sieve. तो आप उसको कैसे करते हैं? और यदि इसको sand और या fine sieve जो आपका analysis method है, इसको दो ढंग से कर सकते हैं, wet से और dry method से. वेट से और ड्राई मेथड से मतलब क्या है? जैसे आपको पता है जो सैंड है जिसका साइज 4.75 mm से लेस होगा, जो हम यहाँ पे बेसिकली करेंगे जो सीव एनालिसिस करेंगे, तो उसमें क्या होता है आपकी सिल्ट और क्ले सैंड के साथ अटैच हो सकती है उस केस में. तो उस सिल्ट और सैंड को रिमूव करने के लिए ही हम वेट मेथड यूज करते हैं सीव एनालिसिस का. उसमें क्या होगा, हमने जो सैंड होगी जो हमारी, उसको हम पानी के साथ मतलब विद द हेल्प ऑफ वाटर वी विल रिमूव द इम्प्योरिटीज ऑफ क्ले एंड सिल्ट, बिकॉज क्ले एंड सिल्ट हैज हाई एफिनिटी टुवर्ड वाटर एज कम्पेयर टू सैंड. तो आपका क्ले और सिल्ट वहां पर रह जाता है और आपका जो मेनली सैंड है वो वहां से रिमूव हो जाता है और वहां से हम अपना साइज एनालिसिस कैरी आउट कर सकते हैं. देखते हैं कैसे करते हैं साइज एनालिसिस. साइज एनालिसिस कैसे करते हैं, इसके लिए हम टेबल बनाएंगे. जिसकी हेल्प से साइज एनालिसिस हम करेंगे. जैसे हमारे पास टेबल है, उसकी हेल्प से हम ये साइज एनालिसिस करेंगे. यहाँ पर हम सीरियल नंबर डाल देते हैं, दिस इज अवर सीरियल नंबर. हेयर वी हैव साइज ऑफ सीव, हेयर ये ऐसे कॉलम बना लेना. फिर है परसेंट, या फिर आप ऐसे लिखो मास रिटेन्ड ऑन सीव, एक कॉलम ये बन गया. नेक्स्ट कॉलम क्यूमुलेटिव मास रिटेन्ड ऑन सीव. इससे नेक्स्ट जो होगा परसेंटेज क्यूमुलेटिव मास रिटेन्ड. फिर आप यहां पर अगला जो कॉलम होगा वो होगा परसेंटेज फाइननेस का. तो ये चार्ट है, ये एक टेबल है, इसके आगे हम चार्ट डिराइव करेंगे.
उस चार्ट को ही बोलते हैं ग्रेन साइज का चार्ट। तो जैसे सीरियल नंबर हम पहले फर्स्ट डालते हैं, ये मानते हैं सीव साइज है 80 mm, कोर सीव है हमारे पास। फिर सेकंड जो सीव है उसका साइज है 40 mm, थर्ड सीव है उसका साइज 20 mm, एंड फोर्थ सीव उसका साइज 10 mm। सिमिलरली वी हैव फिफ्थ सीव हैविंग साइज ऑफ 4.75 mm। दीज सीव्स, ये साइज कैसे दिए जाते हैं वैसे? एक्स्ट्रा क्वेश्चन है सर, जो सीव का साइज होता है आपका, जो ये सीव है इसका साइज जो होता है, ये जो साइज होता है ये आपका या तो एमएम में होता है या माइक्रोमीटर में होता है, इनकी इनके टर्म में होता है, मतलब होल नंबर में होता है इनमें। सिक्स्थ आपके पास सीव है, इसका साइज है 2 mm का। ऐसे ही सेवन्थ हैविंग साइज ऑफ 1 mm, ऐसे ही एट्थ हैविंग साइज ऑफ 600 माइक्रोमीटर, एंड सिमिलरली अदर साइज अवेलेबल हो सकते हैं हमारे पास जिसके हेल्प से हम ये चार्ट डिराइव करेंगे। बेसिकली यदि एज्यूम करें मास रिटेन ऑन 80 mm सीव इज लेट्स से 10 ग्राम, मास रिटेन इज 10 ग्राम, और 40 mm सीव इज 20 ग्राम, हेयर अगेन ऑन 10 mm सीव इज 10 ग्राम, अगेन हेयर 10 ग्राम, दिस विल बी अवर 50 ग्राम। देन हेयर वी हैव 15 ग्राम, हेयर वी अगेन हैव 10 ग्राम, 15 ग्राम एंड 10 ग्राम। सो ये एक एज्यूम कर रखा है मैंने ये वैल्यू सारी ताकि आपको एक बार समझ में आ जाए पूरी टेबल। तो क्यूमुलेटिव मास रिटेन क्या होगा? 10 ग्राम, 30, 40, 50 एंड वी हैव देन 65, 75, 90 एंड 100। तो टोटल मास कितना लिया था हमने सोयल का? 100 ग्राम। तो टोटल मास हमारे पास था सोयल का 100 ग्राम। एंड अब परसेंटेज कम्युलेटिव मास रिटेन देखोगे तो 10 डिवाइड बाय 100 × 100 विल गिव अस 10%। सिमिलरली अदर्स आल्सो कैलकुलेटेड 30, 40 एंड हेयर 50%, हेयर वी हैव 65 एंड 75, देन 90 एंड देन वी हैव 100%। सो परसेंटेज फाइन क्या होगा? क्यूमुलेटिव मास रिटेन्ड है, जो आपकी जो सीव्स थी, मतलब जैसे सीव थी तो इसके कोरस्पॉन्डिंग यहाँ पे एक साइज था, देन अगेन यहाँ पे एक साइज था। तो इन सब साइज में जब आपकी सोयल जो पास करी थी, यहाँ पे जब आप अपनी सोयल को लेके आए थे जिसका वेट 100 ग्राम था, जब आपने उसको पुट किया तो आपने पाया कि जो सीव है यहाँ पे उसके ऊपर मास जो रिटेन हुआ है 10 ग्राम का रिटेन हुआ है। सीव है जो यहाँ पे उसके ऊपर जो मास रिटेन हुआ है वो 20 ग्राम ही रिटेन हुआ है, बाकी सारी इससे छोटे साइज की जो पार्टिकल्स थे जो उससे छोटे साइज के थे तो वो आपके पास कर गए हैं, बाकी सारे पार्टिकल्स सीव से पास कर गए हैं। सिमिलरली ऐसे होता गया है, ये स्टैक होता है इनका, सीव्स का जो होता है स्टैक होता है, आप इजिली आप वेट मेजर कर सकते हो। हम जब ये वेट मेजर करते हैं इंश्योर करना है जो कॉर्नर्स पे जो सोइल रह जाती है थोड़ा करेक्शन लगा के उसको, जैसे यदि यहाँ पे फाइनल वेट 100 ग्राम नहीं आता, 99.5 ग्राम आता, तो उसका मतलब होता कि आपकी कुछ मास आपकी सीव में ही रह गया है। तो आपको प्रॉपरली ये एक्सपेरिमेंट करना है, देखना है कुछ रहन मतलब कॉर्नर्स के ऊपर सोयल रुके नहीं, या फिर आपको प्रॉपरली आपको रिमूव करना है सैंपल को। तो यहाँ पे हमारे पास ऑब्टेन हो गया है क्यूमुलेटिव मास रिटेन, 10% मास उसके ऊपर सीव के ऊपर रिटेन्ड है। तो परसेंटेज फाइन क्या होगा? फाइन क्या होता है कि जितना इससे छोटे साइज के पार्टिकल, फाइन्स क्या होगा जो इससे छोटे साइज के पार्टिकल्स हैं तो वो हो जाएंगे आपके 100 माइनस 10, दैट इज 90%। 90% पार्टिकल्स आर स्मॉलर देन दिस साइज। सिमिलरली हेयर 100 माइनस 30, दैट विल बी 70%। सिमिलरली फॉर अदर, यहाँ पे 60, 50, 35, 25, 10 एंड 0। 0 कभी आएगा नहीं वैसे यहाँ पे, जनरली देख हमने जो एज्यूम किया है उसके अकॉर्डिंग। तो ये हमारे पास डिफरेंट साइजेस अवेलेबल, डिफरेंट परसेंटेज फाइंस आ गए हैं। इसी के बेस पे अब हमारे पास साइज है और हमारे पास परसेंटेज फाइन है। 40 mm साइज है, हमारे पास 70% फाइन है,
20 mm साइज है, 60% फाइन है। तो हमारे पास इससे एक चार्ट डिराइव करेंगे जिसको बोलते हैं ग्रेन डिस्ट्रीब्यूशन साइज का चार्ट। यदि मैं इसको इरेज कर दूं ओनली बीच वाले पार्ट को, तो चार्ट हम देखते हैं क्या बनेगा। वो जो चार्ट बनाया जाता है वो चार्ट बेसिकली लोगैरिथमिक चार्ट यूज करते हैं। वहां पे हम लोगैरिथमिक इसलिए यूज करते हैं, देखा, लोगैरिथमिक चार्ट इसलिए यूज करते हैं क्योंकि जो साइज है, जैसे साइज हमारे पास 80 mm 40 mm, तो हमारे सब साइज को कैटर करने के लिए उसके लिए हम लोगैरिथमिक चार्ट यूज करते हैं। आप गूगल करना लोगैरिथमिक चार्ट, तो उसमें बेसिकली लोगैरिथमिक जो चार्ट होता है वो आपको जो वाइड रीजन होता है, जो गैप ज्यादा होता है, उसको प्रॉपरली कवर अप करके आपको एक नीट एंड क्लीन डायग्राम और चार्ट ऑब्टेन करवाता है, नीट क्लीन चार्ट ऑब्टेन कराता है। तो ये सेमी लोग ग्राफ होता है। ऑन द एक्स एक्सिस वी हैव साइज ऑफ पार्टिकल्स बेसिकली, और ये साइज ऑन द लेफ्ट हैंड साइड आप जैसे जैसे मूव करोगे ये इंक्रीज होगा, ये साइज इंक्रीज होगा। ऐसे जैसे आप देख रहे हो अभी 20, दिस इज ओवर 10 एंड सिमिलरली ऐसे साइज है इंक्रीज होगा। सिमिलरली हेयर वी हैव परसेंटेज फाइंस इंक्रीजिंग इन अपवर्ड डायरेक्शन। सो हाउ वी ड्रॉ द चार्ट, दिस इज ऑन लॉग स्केल। आपके पास लॉग का चार्ट होगा यहाँ पे कुछ ऐसा, मैं वैसे जनरल दिखा रहा हूँ। उसमें जो लाइंस होती है वो यूनिफॉर्म नहीं होती है, लॉग के चार्ट में लाइंस यूनिफॉर्म नहीं होती है। देखो यहाँ पे गैप कम है, यहाँ पे गैप ज्यादा है, तो वो होता अपना लॉगरिथमिक चार्ट। तो वो होता हमारे पास लॉगरिथमिक चार्ट। अब उस चार्ट के ऊपर आप डायरेक्टली फाइंड आउट करोगे 80 mm कहाँ है ऑन द एक्स एक्सिस, उसके कोरिस्पोंडिंग आप देखोगे 90%। इफ दिस इज ओवर 90% से देन वी हैव दिस पॉइंट हियर ऑन द चार्ट। सिमिलरली इफ वी हैव 70%, लेट्स एज्यूम दिस इज ओवर 80, देन दिस विल बी अवर 70। सो 70% कोरिस्पोंडिंग टू 40 mm, सो दिस विल बी समथिंग हियर। Then we will obtain graph something like this. If this is 40 mm, this is our 70 mm, then we will obtain graph something like this. This is the graph we obtain in case of grain size distribution. This is the graph we obtain. This is graph obtained for well-graded soil. Actually, this is for well-graded soil because well-graded क्या होता है? Well-graded soil को यदि मैं आपको दिखाना चाहूँ, तो जैसे एक ये size, फिर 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 ये size, तो ये एक well-graded soil है। ये एक well-graded soil है जिसमें आपके पास सारे size available है। उस जिसमें सारे size available होते हैं उसे well-graded soil आप बोलते हो। अब इसी की बेस पे हम कुछ पैरामीटर डिफाइन करते हैं, जैसे कि कोफिशियंट ऑफ कर्वेचर, कोफिशियंट ऑफ यूनिफॉर्मिटी एंड इफेक्टिव साइज ऑफ सोयल, जिसकी हेल्प से हम सोयल को क्लासिफाई करते हैं विद द हेल्प ऑफ दीज इंडेक्स प्रॉपर्टीज। दीज आर द इंडेक्स प्रॉपर्टीज। तो हम उन प्रॉपर्टीज को देखेंगे, वो प्रॉपर्टीज कौन सी होती हैं, इंडेक्स प्रॉपर्टीज जो आपकी सोयल क्लासिफिकेशन में हेल्प करे, इंडेक्स प्रॉपर्टी जो आपकी सोयल क्लासिफिकेशन में हेल्प करे, वी हैव कॉल्ड दोज एज इंडेक्स प्रॉपर्टी ऑफ सोयल। फर्स्ट वन इज कोफिशियंट ऑफ यूनिफॉर्मिटी डिनोटेड बाय CU, बेसिकली। अब यहाँ पे यदि आप इस चार्ट से देखो तो ये 60 है, अगर तो कोरस्पॉन्डिंग टू 60 इफ वी हैव सर्टेन साइज, लेट एज्यूम वी हैव दिस साइज ऑफ
corresponding to D60, that is corresponding to D60, we have a size of 10 mm. This is our size of 10 mm, and corresponding to D10, assume that 10 size, my pass 425 mm, micrometer, 425 micrometer, because here is 10 mm, then this will must be less than, क्योंकि हम इसे हम we are moving to the left side, तो ये आपका size small size होगा obviously, तो आपका ये 10 mm 425 mm है, corresponding to 60% fine and 10% fines. तो the ratio of D60 by D10 is known as coefficient of uniformity. Coefficient of uniformity आपका ratio of D60 by D10 है. D60 का क्या मतलब हुआ? D subscript 60 का मतलब होता है it is the size of particle. It is the size of particle such that 60% particles are finer than this size. मतलब क्या हुआ इस बात का? 60% पार्टिकल ऐसे हैं जिनका साइज इस साइज से छोटा है, जिसका साइज इस साइज के छोटा है. तो ये होता है हमारा D60. सिमिलरली D10 जो होगा, इट इज दैट साइज इन विच 10% पार्टिकल्स आर ओनली फाइनर देन दिस पर्टिकुलर साइज. तो ये कहीं इधर होगा. तो आपको यहाँ से क्या पता चलता है? योर D60 विल बी ग्रेटर देन D10. साइज हो, ये क्या है? साइज है ये, कुछ mm में आएगा आपका. यहाँ से तो निकालोगे, ये भी कुछ mm में आएगा. तो आपका D60 का जो साइज है वो D10 से बड़ा होगा. तो कोफिशियंट ऑफ यूनिफॉर्मिटी D60 बाई D10 का रेशियो है. अब यदि ये रेशियो इक्वल टू 1 हो जाए, ये रेशियो यदि 1 हो जाता है तो उसको बोलते हैं वेल ग्रेडेड सोयल. उस कंडीशन में क्या बोलते हैं हम? वेल ग्रेडेड सोयल. उस कंडीशन को बोलते हैं वेल ग्रेडेड सोयल, सॉरी उस कंडीशन को बोलते हैं यूनिफॉर्मली ग्रेडेड सोयल. वेल ग्रेडेड नहीं होगा ना, यूनिफॉर्मली ग्रेडेड होगा, क्योंकि आपके पास एक ही साइज के सब पार्टिकल्स हैं. ये है आपका यूनिफॉर्मली ग्रेडेड सोयल, क्योंकि D60 भी यही होगा और D10 भी यही होगा. मतलब 60% पार्टिकल और 10% पार्टिकल फाइननेस दोनों की सेम होगी, क्योंकि आपके पास कोई दूसरा साइज ही नहीं है, सब एक इक्वल साइज के हैं. तो उस केस में आपका D60 बाई D10 इक्वल टू 1 होगा. यदि यही पैरामीटर यदि आपका ग्रेटर देन 6 हो जाए तो उसको बोलते हैं वेल ग्रेडेड, और वो भी सैंड, वेल ग्रेडेड सैंड, उसको बोलते हैं वेल ग्रेडेड सैंड. इसका मतलब क्या हुआ? D60 इज ग्रेटर देन 6 टाइम्स ऑफ D10. आपके पास D60 भी है, आपके पास D10 भी है, लेकिन जो जैसे ये 10 mm है, 10 mm is still greater than 6 times 425 micrometer. 6 times 425 micrometer, but यहाँ पे इस केस में नहीं है, तो ये well graded soil नहीं है हमारे पास, well graded sand नहीं है. लेकिन यदि gravel की बात करें, तो coefficient of uniformity must be greater than 4 for well graded gravel. ये दोनों इंपॉर्टेंट पैरामीटर है. यदि 6 से बड़ा होता है तो वो होता है वेल ग्रेडेड सैंड, और यदि 4 से बड़ा होता है तो वो होता है आपका वेल ग्रेडेड ग्रेवल. तो ये था अपना कोफिशियंट ऑफ यूनिफॉर्मिटी, ये था कोफिशियंट ऑफ यूनिफॉर्मिटी. इससे पहले हम दूसरे पैरामीटर पढ़े, मैं आपको ये क्लियर कर दूं वेल ग्रेडेड और पुअरली ग्रेडेड और गैप ग्रेडेड सॉइल कौन सी होती है. हम कुछ ग्रेन साइज डिस्ट्रीब्यूशन डायग्राम के चार्ट देखते हैं. हियर वी हैव परसेंटेज फाइंस, हियर वी हैव डायमीटर ऑफ पार्टिकल, हियर वी हैव डायमीटर ऑफ पार्टिकल ऑन द लॉग स्केल इंक्रीजिंग दिस साइड. सो लेट्स से 80 mm, 40 mm, 20 mm, 10 mm, and so on. Here we have percentage fine increasing this side. If we have diagram like this,
एक डायग्राम ये है, इसको बोल देते हैं ए, इसको बोल देते हैं ए। एक डायग्राम ये है, इसको बोल देते हैं बी। एक डायग्राम ये है, इसको बोल देते हैं हम सी। और एक साइज के बाद हमारे पास एक डायग्राम और है, ये डायग्राम, इसको बोल देते हैं डी। ये है आपका आफ्टर दी 4.75 mm, 4.75 mm अप टू 75 माइक्रोमीटर, अप टू 75 माइक्रोमीटर, या फिर आप ऐसे लिखो 75 माइक्रोमीटर टू 2 mm, 2 माइक्रोमीटर, 2 माइक्रोमीटर, 2 माइक्रोमीटर तक जो साइज है वो ये होगा। तो इस केस में जो आपको ए दिख रहा है, आप पाओगे इसके अंदर सारे सोयल के साइज अवेलेबल होंगे। जब आप डायग्राम से देखोगे आपको लगेगा कि इसके अंदर ये साइज भी अवेलेबल है, ये भी अवेलेबल है, ये भी अवेलेबल है। तो ये एक जो ए होगा आपका, वो होगा आपका वेल ग्रेडेड सोयल। वेल ग्रेडेड सोयल मतलब क्या हुआ इसका, ये बड़े पार्टिकल भी है, छोटे पार्टिकल भी है, और बहुत छोटे पार्टिकल भी है। दिस इज अवर वेल ग्रेडेड सोयल। अब जो बी देख रहे हो आप, ये जो देख रहे हो आप, दिस इज अवर, बट अब इसमें क्या दिख रहा है आपको, ये साइज है आपके पास, लेकिन नैरो रेंज में है काफी भी, जो पार्टिकल्स है वो बहुत नैरो रेंज में है। तो इसको बोलते हैं यूनिफॉर्मली ग्रेडेड सोयल, यूनिफॉर्मली ग्रेडेड सोयल, यूनिफॉर्मली या फिर पुअरली ग्रेडेड सोयल, पुअरली ग्रेडेड सोयल, इसी का नाम है यूनिफॉर्मली, इसी का नाम है पुअरली। इसमें एक ही साइज के पार्टिकल है सब, आप इसको ऐसे समझ सकते हो, सब एक ही साइज के पार्टिकल है, तो इसको बोलते हैं यूनिफॉर्मली एंड पुअरली ग्रेडेड सोयल। जो सी देख रहे हो आप, जो थर्ड कर्व देख रहे हो, उसमें आप हॉरिजॉन्टल लाइन देख रहे हो, हॉरिजॉन्टल लाइन आपको वहां पे देखने को मिल रही है। ये देखो, ये हमारे पास हॉरिजॉन्टल लाइन है, तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है हमारे पास परसेंटेज पॉइंट सेम है। यदि मान लेते हैं ये है हमारे पास अराउंड 70% है, हमारे पास एज्यूम करते हैं, तो इस साइज पार्टिकल के लिए भी 70% है, और इस साइज पार्टिकल के लिए भी 70% है। तो इसका मतलब क्या हुआ, यदि दिखाना चाहूँ मैं, मान लेते हैं ये कोई साइज है हमारे पास 5 mm का, और ये साइज हमारे पास 10 mm का, तो आपके पास 10 mm साइज के लिए भी 75% है, और 5 mm साइज के लिए भी 75% है। तो मतलब क्या हुआ, इस बीच में जितने भी साइज हैं आपके पास उनके लिए भी 75% है। तो ये एक ऐसी सोयल है जिसके अंदर कुछ पार्टिकल्स मिसिंग है, मतलब कि कुछ पार्टिकल्स मिसिंग है यहाँ पे, ये सारे पार्टिकल्स इसके अंदर मिसिंग है। फ्रॉम यदि 10 से लेके 5 तक हॉरिजॉन्टल लाइन है, तो आपके पास इस बीच के पार्टिकल्स नहीं है, बाकी पार्टिकल्स हैं, इस बीच के पार्टिकल्स नहीं है और बाकी पार्टिकल्स हमारे पास है। तो इसको बोलते हैं गैप ग्रेडेड सोयल, सी जो हमारी है गैप ग्रेडेड सोयल है, गैप ग्रेडेड सोयल, गैप ग्रेडेड सोयल। इसके अंदर ये बीच के साइज के पार्टिकल्स आपके पास अवेलेबल नहीं है, तो इसलिए इसको गैप ग्रेडेड सोयल बोलते हैं। और जो डी है आपके पास, वो क्योंकि साइज उसका 75 से 2 माइक्रोमीटर के बीच का है, जो आपको सेडिमेंटेशन एनालिसिस से ही पता चलता है, जो ग्रेन साइज डिस्ट्रीब्यूशन है, तो उस रेंज में यदि आपको कोई ऐसी कर्व मिलती है जिसमें सभी साइज अवेलेबल है कोरस्पॉन्डिंग टू सर्टेन परसेंटेज ऑफ फाइंस, देन वी कॉल दैट एज वेल ग्रेडेड फाइन सोयल, वेल ग्रेडेड फाइन। और क्योंकि साइज आपका 75 माइक्रो टू 2 माइक्रोन है, ये सिल्ट का साइज होता है वैसे, लेकिन इसको बोलते हैं वेल ग्रेडेड फाइन सोयल, वेल ग्रेडेड फाइन सोयल। तो ये हमारे पास फ्रॉम दी ग्रेन साइज डिस्ट्रीब्यूशन चार्ट, इस चार्ट से हम ऐसे सोयल को क्लासिफाई कर सकते हैं बाय सीइंग द स्लोप ऑफ दी सोयल, बाय सीइंग द स्लोप एंड बाय सीइंग द वेदर वी हैव हॉरिजॉन्टल लाइन और वर्टिकल लाइन। दिस सीम्स लाइक समथिंग वर्टिकल एंड दिस सीम्स लाइक समथिंग हॉरिजॉन्टल, दिस इज यूनिफॉर्मली और यूनिफॉर्मली ग्रेडेड सोयल, बाय दिस इज गैप ग्रेडेड सोयल।
we have already seen the coefficient of uniformity, that is d60 by d10. We have seen the well-graded soil, coefficient of uniformity should be greater than 6 for sand and 4 greater than gravel. This is for well-graded sand and well-graded gravel. अब वेल ग्रेडेड का मतलब आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा, क्लियर हो गया होगा। तो ये होता है आपका कोएफिशिएंट ऑफ यूनिफॉर्मिटी ग्रेटर देन 6 का मतलब आपके पास वेल ग्रेडेड सैंड है और ग्रेटर देन 4 ग्रेवल के लिए। अब जो सेकंड पैरामीटर है वो है कोएफिशिएंट ऑफ कर्वेचर डिनोट करते हैं सीसी से, सी सबस्क्रिप्ट सी नोट करते हैं सी सब्सक्रिप्ट सी से। इसका फॉर्मूला होता है d30 स्क्वायर डिवाइड बाई d60 इंटू d10। ये इसका फॉर्मूला होता है। बेसिकली यदि इसके लिए भी हमारे पास कंडीशंस गिवन है, फॉर सी सी बीइंग इक्वल्स टू 1, 2, 3 वी हैव वेल ग्रेडेड सोयल। 1 से 3 के बीच में यदि है तो वेल ग्रेडेड सोयल बोलते हैं उसे। अदरवाइज सी सी If less than 1 or CC greater than 3, we call this as poorly graded soil because ये रेशियो जो है ये डिजाइन इस तरीके से किया गया है कि यदि इसके अंदर वैल्यू इसकी लाई करेगी तो ये वेल ग्रेडेड सोयल बोला जाएगा, अदरवाइज ये पुअरली ग्रेडेड सोयल बोला जाएगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जब आप क्लासिफिकेशन ऑफ सोयल भी जब आप पढ़ोगे, हमने यहाँ पे एक क्लासिफिकेशन देख रहे हैं वैसे, ये एटरबर्ग, ये आपको इंडेक्स प्रॉपर्टी से मिलती है। तो बेसिकली जब आप क्लासिफिकेशन ऑफ सोयल का चैप्टर मैं जब पढ़ाऊंगा वहाँ भी आपको मैं दोबारा बताऊंगा और उसके अकॉर्डिंग हम सोयल को क्लासिफाई भी करेंगे बेस्ड ऑन द ग्रेडेशन। ये ग्रेडेशन की हेल्प से सोयल को क्लासीफाई भी करेंगे हम। तो ये हमारे पास दो पैरामीटर्स हमने देख लिए है, कोफिशेंट ऑफ यूनिफॉर्मिटी का एंड कोफिशेंट ऑफ कर्वेचर का। एक इफेक्टिव साइज ऑफ पार्टिकल भी होता है, इफेक्टिव साइज ऑफ द पार्टिकल जिसे बोलते हैं हम, वो होता है हमारे पास d10 के इक्वल। इफेक्टिव साइज ऑफ पार्टिकल विच इज इक्वल्स टू d10। d10 का मतलब दिस इज दैट साइज ऑफ पार्टिकल इन विच 10% ऑफ पार्टिकल्स आर फाइनर देन दिस पर्टिकुलर साइज। 10% ऑफ पार्टिकल, यदि ये 10% बनता आपका तो इस साइज से जितने भी छोटे पार्टिकल्स है उसको बोलते हैं d10। लेकिन ये एक इफेक्टिव साइज भी बोलते हैं इसको, एज आई ऑलरेडी सेड इफेक्टिव साइज। क्यों बोलते हैं, यदि इसमें से कुछ वाटर का सीपेज था, ये कोई रेंडम सोयल हमारे पास, ऑर्डनरी सोयल बोल लो, ऑर्डनरी सोयल सैंपल है आपके पास, एक ऑर्डनरी सोयल सैंपल, तो आप उस सोयल सैंपल में आपने पानी डाला तो आपने उसका सीपेज नोट किया। सीपेज नोट कर सकते हैं ऐसे एक्सपेरिमेंट करके। यहाँ पे आप मान लिया आपने बकेट लगा दिया, यहाँ पे होल क्रिएट किया, आपने देखा अमाउंट ऑफ वाटर कलेक्टेड अंडर द बकेट, जो आपने यहाँ पे बकेट अप्लाई करी है तो आपने सीपेज नोट कर लिया उसका यहाँ से। और एक ऐसी सोयल जिसका साइज d10 के इक्वल है उसका सी पे जब आपने नोट किया सिमिलर मैनर में, तो आपको यदि सी पेज सेम मिलता है दोनों के केस में तो उसको बोलते हैं हम इफेक्टिव साइज। दैट साइज वेयर वी हैव द सेम सी पेज इन बोथ द सोयल इज कॉल्ड एज इफेक्टिव साइज। सो दिस इज नोन एज इफेक्टिव साइज ऑफ द सोयल। एलन हैजन ने ये आपको फॉर्मूला दिया था। एलन हैजन बहुत फेमस नेम है इन द फील्ड ऑफ सोयल मैकेनिक्स। इन्होंने ही परमेबिलिटी का भी एक फेमस फॉर्मूला दे रखा है जिससे क्वेश्चन पूछे भी जाते हैं। बात करेंगे उसकी बात करेंगे इफेक्टिव स्ट्रेस के चैप्टर में। तो बेसिकली ये था हमारा थर्ड पैरामीटर, इफेक्टिव साइज ऑफ पार्टिकल्स। अब बात करेंगे हम अगले टॉपिक की, हमारे सेडिमेंटेशन एनालिसिस की। हम बात करते हैं सेडिमेंटेशन एनालिसिस की, जिसकी हेल्प से हम ग्रेन साइज डिस्ट्रीब्यूशन
निकालेंगे ये वाला फाइन ग्रेन के लिए जो ग्रेन साइज डिस्ट्रीब्यूशन होता है उसके लिए हम सेडिमेंटेशन एनालिसिस करते हैं फॉर विच द साइज ऑफ ग्रेन्स लाई बिटवीन 4.75 mm टू 2 माइक्रोमीटर। वह 4.7 mm टू 2 माइक्रोमीटर बात करते हैं सेडिमेंटेशन एनालिसिस की या फिर सेडिमेंटेशन मेथड की। सेडिमेंटेशन मेथड ऑफ ग्रेन साइज डिस्ट्रीब्यूशन इन दिस पर्टिकुलर वी हैव साइज ऑफ पार्टिकल्स बिटवीन 4.75 mm टू 75 माइक्रो सॉरी ये बार बार मुझे याद रहता है 75 माइक्रोमीटर टू 2 माइक्रोमीटर 75 माइक्रोमीटर टू 2 माइक्रोमीटर। हम इससे बड़ा साइज जो है वो तो हम डायरेक्टली किससे कर सकते हैं सीव एनालिसिस के थ्रू बट फॉर साइज लेस देन 2 माइक्रोमीटर वी कैन नॉट डू दिस मेथड। व्हाई बिकॉज ऑफ ब्राउनियन मोशन इफ वी हैव दिस कंटेनर फिल्ड विद वाटर एंड वी हैव साइज ऑफ पार्टिकल्स लेस देन If we have size of particle less than 2 micrometer, they did not settle in the soil. Sedimentation का मतलब भी क्या है? जो soil particles soil के अंदर settle कर जाएं, उनको बोलते हैं sedimentation. उनको बोलते हैं sedimentation. तो इस केस में जब size 2 micrometer से छोटा होगा, तो Brownian motion के कारण ये particle कभी settle ही नहीं करेगा. तो ये basic funda है इस कारण से हम 2 माइक्रोमीटर तक के साइज को अलाउ करते हैं। सेडिमेंटेशन एनालिसिस आपका जो है वो वर्क करता है स्टोक्स प्रिंसिपल के ऊपर स्टोक्स लॉ के ऊपर। इट बेसिकली वर्क्स ऑन स्टोक्स लॉ। स्टोक्स एक पर्सन का नाम है, उन्होंने एक लॉ दिया था जिसके जिसके बेस पे ये वर्क करता है। कुछ खास नहीं है लॉ उनका। उन्होंने क्या कहा था बेसिकली उन्होंने वाटर के लिए दिया था। हम इस चीज़ को कहीं भी दे सकते हैं जैसे आपके जैसे रेनफॉल आती है तो रेनफॉल आती है तो वो कंटिन्यूसली उसका जो एक्सीलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी है वो कांस्टेंट रहता है। मतलब कि आपकी एक टर्मिनल वेलोसिटी पहुंच जाती है जैसे ये समझो या फिर ये समझो आप यहाँ पर खड़े हो ये आप बिल्डिंग के एंड पे खड़े हो आप बिल्डिंग के एंड पे खड़े हो और आप जंप करते हो और एक दूसरी चीज है मान लिया एक कॉटन का आपके पास एक सैंपल है मान लिया कॉटन का सैंपल है उसको आप गिरा देते हो तो कौन जल्दी पहुंचेगा। लेकिन बेसिकली एक्सीलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी दोनों के लिए कॉन्स्टेंट है। एक्सीलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी आपके लिए भी कॉन्स्टेंट है और जो कॉटन का जो सैंपल गिरेगा उसके लिए भी कॉन्स्टेंट है। बट जब आप और कॉटन जब गिरेगा तो उस केस में कॉटन आपकी लेट ग्राउंड पर पहुंचेगी। एक्सीलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी सेम है फिर भी कॉटन का सैंपल लेट पहुंचेगा। क्यों पहुंचेगा? बिकॉज ऑफ ड्रैग फोर्स। ये जो ड्रैग फोर्स है वो डिपेंड करता है साइज पे, साइज के ऊपर, शेप के ऊपर और कंटिन्यूम के ऊपर मतलब कि स्पेस के ऊपर। साइज, शेप एंड स्पेस इन चीज के ऊपर ये ड्रैग फोर्स डिपेंड करता है। बेसिकली जब भी आप जो गिरोगे आपके ऊपर ड्रैग फोर्स कम लगेगा जिसके कारण से आप जल्दी नीचे आ जाओगे। ये हमने 10th क्लास में पढ़ा होगा आई थिंक। और जब ये कॉटन का जो सैंपल गिरेगा वो आपका लेट नीचे आएगा एज कम्पेयर टू डैट। सिमिलरली उन्होंने कहा स्टोक्स लो जो है एक जो ग्रेन्स है ये जो ग्रेन्स पार्टिकल्स हैं जब ये सेटल होंगे तो एक टर्मिनल वेलोसिटी पे सेटल होंगे। मतलब कि एक ऐसी कॉन्स्टेंट वेलोसिटी जो आप कंटिन्यूसली आपको देखने को मिलेगी पार्टिकल जिससे सेटल करेगा उसी को बोलते हैं टर्मिनल वेलोसिटी। उन्होंने फॉर्मूला दिया हमको GS-1 γ(W)d²/18μ W d² / 18μ। तो देखो यहाँ पर भी टर्मिनल वेलोसिटी किसके ऊपर डिपेंड कर रही है? साइज ऑफ पार्टिकल और ये डिपेंड कर रही है विस्कोसिटी बेसिकली क्योंकि वाटर में
विस्कोसिटी के कारण और फ्रिक्शन के कारण, दोनों के कारण ड्रैग लगता है। और जबकि एयर में आपको खाली फ्रिक्शनल ड्रैग मिलता है, यहाँ पे आपको फ्रिक्शनल ड्रैग मिलेगा। ये हम वैसे पढ़ेंगे भी फ्लूइड मैकेनिक्स में, डिटेल में पढ़ेंगे ड्रैग एंड लिफ्ट चैप्टर में। आप जनरली बता देता हूँ मैं, ये हमारे पास साइज पे डिपेंड करेगा, विस्कोसिटी पे डिपेंड करता है, टर्मिनल वेलोसिटी हमारा और स्पेसिफिक ग्रेविटी ऑफ वाटर या स्पेसिफिक ग्रेविटी ऑफ सॉलिड के ऊपर डिपेंड करेगा। वाटर पे भी तो डिपेंड करता ही है। इसकी डेरिवेशन देखोगे आप, इसमें कुछ नहीं कर रखा, इसमें बेसिकली इसका जो वेट है उसको फोर्स ऑफ बेउंसी से सब्ट्रैक्ट करके ड्रैग फोर्स के इक्वल वेट कर रखा है। वेट माइनस फोर्स ऑफ बेउंसी इक्वल्स टू ड्रैग फोर्स। इसको जब सॉल्व करोगे तो ये मिलेगा आपको, ये देखेंगे हम आगे भी देखेंगे तो तभी बता दूंगा। तब तक ये फॉर्मूला याद रखो, ये इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है टर्मिनल वेलोसिटी का। इसकी कुछ कंडीशन है स्टोक्स लॉ की वैलिडेशन की। इसने बोला है स्टोक्स लॉ वैलिड होता है फॉर अ साइज ऑफ, फर्स्ट जो एजम्पशन है इनकी, इट इज वैलिड फॉर अ साइज ऑफ 0.2 माइक्रोमीटर टू 0.2 mm। ये इस साइज के लिए ही वैलिड होता है। और जो स्टोक्स ने फॉर्मूला दिया है जीएस माइनस वन गामा डब्ल्यू डी स्क्वायर, इन्होंने माना है एक ऐसा पार्टिकल, यदि पार्टिकल कुछ ऐसा है मान लिया सोलिड सॉलिड का, तो उसमें डी कैसे निकालेंगे, उस केस में डी हम नहीं निकाल पाएंगे, तो उस केस में डी होता है वैसे डाया ऑफ स्पेयर। जिन्होंने तब जो इन्होंने ये फॉर्मूला भी दिया है जिसमें डायमीटर इन्होंने पर्टिकुलर वैल्यू को बताया है। तो लेकिन यदि आप यूज करना है इसको, तो हम एज्यूम करके चलते हैं ये जो सोयल सॉलिड है उसकी कोई डायमेंशन हम इक्विवेलेंट डायमीटर वहां से निकाल लेंगे और उसको यूज करेंगे। इक्विवेलेंट डायमीटर निकलता है जो इसका वॉल्यूम होगा उसको स्टैंडर्ड वॉल्यूम से इक्वेट करोगे, अब वहां से आप डायमीटर को कैलकुलेट करोगे। तो आप सिंपली समझो एक इक्विवेलेंट डायमीटर को यूज करते हैं, तो उसका एक ड्रॉबैक है, ये भी एक ड्रॉबैक है जैसे। तो सेकंड अजम्पशन जो इन्होंने दी है वो दी है जो डिस्पर्स, बेसिकली इसमें एक जो प्रॉब्लम ये भी है, जो डिस्पर्स्ड पार्टिकल स्ट्रक्चर माना इन्होंने, डिस्पर्स्ड पार्टिकल स्ट्रक्चर मतलब कि ईच पार्टिकल इज इंडिपेंडेंट ऑफ अनदर पार्टिकल। हमें ग्रेन साइज डिस्ट्रीब्यूशन चाहिए, तो ग्रेन साइज डिस्ट्रीब्यूशन चाहिए तो दो पार्टिकल में बॉन्ड नहीं होना चाहिए, ये अलाउड नहीं है। यदि होगा तो ग्रेन साइज डिस्ट्रीब्यूशन हमें गलत मिलेगा। तो इन्होंने माना है कि ये डिस्पर्स्ड नेचर के हैं, डिस्पर्स्ड पार्टिकल है ये, ना कि फ्लोक्यूलेटेड पार्टिकल है। फ्लोक्स यदि बन जाते हैं तो फ्लोक्स बनने से क्या होता है, साइज ऑफ पार्टिकल्स चेंज हो जाते हैं। तो ये डिस्पर्स्ड पार्टिकल नेचर के हैं, जिसको टाइप वन सेटलिंग भी बोलते हैं, वो हम इन्वायरमेंट में पढ़ेंगे। बेसिकली अब यहाँ पे ये समझो खाली, ये डिस्पर्स पार्टिकल है जिनको, ये कुछ ऐसे पार्टिकल्स हैं तो एक दूसरे की फील्ड को इफेक्ट नहीं करते हैं। तो इनकी ये मेन दो एजम्पशंस थी, इन्होंने जो दो एजम्पशंस दी थी, मेन दो एजम्पशंस थी। ये साइज देने का रीजन क्या था उनका, यदि साइज लेस देन पॉइंट टू माइक्रोमीटर होगा तो ब्राउनियन मोशन हो जाएगा आपका, अगेन सोयल सेटल नहीं करेगी। और यदि इस साइज से बड़ा होगा तो जो सोयल का पार्टिकल जो सेटल करेगा इसके अंदर, वो स्पीड उसकी कॉन्स्टेंट नहीं होगी, मतलब कि टर्मिनल वेलोसिटी पे नहीं होगा वो, उसकी ट्रांजिशन रीजन में होगा वो, मतलब कि उसकी वेलोसिटी चेंज होगी जो इस केस में नहीं है। तो इसलिए ये दो एजम्पशन इनकी इंपॉर्टेंट है। ऑन द बेसिस ऑफ दिस टू एजम्पशन वी हैव टू मेथड्स टू फाइंड आउट द ग्रेन साइज डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ द ग्रेन साइज डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ द फाइन ग्रेन सोयल। ग्रेन साइज डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ द फाइन ग्रेन सोयल हैविंग साइज 75 माइक्रोमीटर टू 2 माइक्रोमीटर। दिस टू मेथड्स, फर्स्ट मेथड इज पीपेट मेथड। आपको पता होगा पीपेट वैसे फ्रेंच वर्ड है, दिस इज फ्रेंच वर्ड, बोलते हैं इसको पीपेट। तो पीपेट मेथड क्या है, एक आपने ट्यूब देखी होगी
बचपन में स्कूल के टाइम में जो कुछ ऐसी होती हो ट्यूब, ये कुछ ऐसी होती ट्यूब, ये ट्यूब कुछ ऐसी होती है आपकी, तो इसके ऊपर मेजरमेंट्स भी रहती हैं। आपने करना क्या है, ये आप सैंपल जो है सोयल का लेके आओगे, ये वोटर हमारे पास, और सोयल सैंपल लेके आओगे। जो पहले ये देखो प्रिपरेशन ऑफ सोयल सैंपल क्या होता है, इस टेस्ट को करने से पहले प्रिपरेशन ऑफ सोयल सैंपल, जिसका आपने क्या निकालना है, ग्रेन साइज डिस्ट्रीब्यूशन। ग्रेन साइज डिस्ट्रीब्यूशन का मतलब ये चार्ट निकालना है, परसेंटेज फाइन का और डी का, इसको पकड़ के रखना। हमें जब भी ग्रेन साइज डिस्ट्रीब्यूशन की बात आएगी, इस चार्ट को पकड़ के रखो, परसेंटेज फाइन वर्सेस डी का। तो कैसे निकालना है, पहले प्रिपरेशन ऑफ सोयल सैंपल देखेंगे। जो आप सोयल सैंपल ग्राउंड से लेके आओगे आप, तो उस सोयल सैंपल में एक तो ऑर्गेनिक मैटर अवेलेबल नहीं होना चाहिए। जो सैंपल आप लेके आओगे, यदि ये कोई सैंपल लेके आए आप, इट शुड नॉट हैव ऑर्गेनिक मैटर, इट शुड नॉट हैव एनी ऑर्गेनिक मैटर। यदि उसके अंदर ऑर्गेनिक मैटर है, तो उस केस में जब आप ये सोयल को सेटल करवाओगे, सेटल क्यों करवाना वो देखेंगे हम, तो जब सेटल करवाओगे तो ऑर्गेनिक मैटर उनको सेटल प्रॉपरली होने नहीं देगा, ऑर्गेनिक मैटर उन्हें प्रॉपरली सेटल होने नहीं देगा, तो इसलिए ऑर्गेनिक मैटर उसके अंदर नहीं होना चाहिए। यदि है तो उस केस में ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हाइड्रोजन पेरोक्साइड डालते हैं, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हाइड्रोजन पेरोक्साइड, जिसके कारण से वो ऑक्सीडाइज कर देगा और रिमूव कर देगा हमारा ऑर्गेनिक मैटर को। तो फर्स्ट थिंग ये करनी है हमें। सेकेंडली हम जो बेसिकली ऐड करते हैं, वो ऐड करते हैं डिफ्लोकुलेटिंग एजेंट। मैंने बताया था आपको अभी फ्लोकुलेशन क्या होता है, या फिर इसको डिस्पर्जिंग एजेंट बोल लो, डिस्पर्जिंग एजेंट। जो यदि कोई सॉलिड चिपके हुए हैं, बॉन्ड बना हुआ है, तो उनको ये सेपरेट कर देगा। ये एक ऐसा डिस्पर्जिव एजेंट केमिकल्स होते हैं जो रिमूव कर देते हैं। उनका एग्जाम्पल जैसे सोडियम फॉस्फेट इसका एग्जाम्पल है, सोडियम फॉस्फेट, या फिर आपका इसका एग्जाम्पल है सोडियम हेक्सा मेटाफॉस्फेट। केमिकल नेम क्या बनेगा, Na6PO मेटाफॉस्फेट PO4 6, आई थिंक PO3 6, हियर वी हैव 3, Na6PO3 6, दिस विल बी द फॉर्मूला ऑफ सोडियम हेक्सामेटाफॉस्फेट। एंड वी हैव ऑलरेडी सीन सोडियम फॉस्फेट, इसका फॉर्मूला होता है Na3PO4। केमिस्ट्री के दिन याद आ गए होंगे आपको अपने 11th 12th के। एक है हमारे पास सोडियम ऑक्सलेट, ये सब क्या है हमारे पास डिस्पर्जिंग एजेंट है, जो इसके बॉन्ड को ब्रेक करेंगे। तो बेसिकली ये डिफरेंट डिफरेंट टाइप के हमारे पास डिफ्लोकुलेटिंग एजेंट्स हैं। तो ये जब सोयल सैंपल आपने इस चीज़ के लिए ट्रीट कर दिया है, उसके बाद आप कैरी आउट करेंगे पीपेट मेथड, उसके बाद आप कैरी आउट करेंगे। ये लिखना नहीं है कुछ भी, बस ये डिस्पर्जिंग एजेंट के नाम लिख लेना, क्योंकि ये पूछे जा सकते हैं कि बट आर द डिस्पर्जिंग एजेंट्स, मतलब आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में पूछ सकते हैं which of these is used to break the bond between the particles of solid, तो वहाँ पर पूछ सकते हैं आपको, अदरवाइज ये कहीं यूज नहीं होंगे। अब बात करते हैं पीपेट मेथड की, तो हमें क्या निकालना है, ग्रे साइज डिस्ट्रीब्यूशन, तो हमें क्या निकालना है, डी एंड परसेंटेज फाइंस। तो हमारे पास अब ये सोयल सैंपल प्रिपेयर हो गया हमारे पास, एज्यूम करते हैं कैसे प्रिपेयर किया ये, इसकी कैपेसिटी मान लिया हमारे पास 500 ml की थी। आपने सोयल सैंपल लेके आए ग्राउंड से 25 ग्राम का, तो आपकी इनिशियल कंसंट्रेशन क्या होगी, 25 ग्राम पर 500 ml, तो ये हो जाएगी आपकी 50 ग्राम पर लीटर। तो आपके पास इनिशियल कंसंट्रेशन आपको पता है 50 ग्राम पर लीटर, और अब इसकी हेल्प से ही
ये सोयल सैंपल हम प्रिपेयर हो गया है, तो पिपेट में क्या करना है आपको, ये पिपेट को एक सर्टेन डेप्थ होती है, एच ई बोल देते हैं हम उसको। एच ई क्या है, इफेक्टिव हाइट बोल दो इसको, इफेक्टिव हाइट, इफेक्टिव हाइट एट विच आवर पिपेट इज इंसर्टेड, पिपेट इज इंसर्टेड एंड एंड सोयल सैंपल प्लस वाटर जो ये सैंपल है एंड सैंपल इज ड्रॉन एंड सैंपल इज ड्रॉन हैविंग हैविंग वॉल्यूम इक्वल्स टू 10 ml, हैविंग वॉल्यूम इक्वल्स टू 10 ml, पिपेट की हेल्प से, पिपेट की हेल्प से आप 10 ml सॉल्यूशन सक कर लोगे, सक 10 ml सॉल्यूशन सक कर लोगे। इसमें से आपने इसको इसके अंदर इंसर्ट किया, आपने पिपेट को इसके अंदर इंसर्ट किया मान लिया ऐसे, तो इसके ऊपर ग्रेजुएशन रहती है जहाँ पे 10 ml आ जाए आपका, 10 ml मान लिया इधर आ गया, 10 ml आपका यहाँ पर आ गया, तो आपने देखा 10 ml अचीव हो गया, तो आप इस सैंपल को निकाल लोगे अब यहाँ से, और इस सैंपल को आप एक दूसरे कंटेनर में फिल कर लोगे, 10 ml की आप आपके पास टेस्ट ट्यूब हो उसमें फिल कर लो, कंटेनर में कहाँ आएगा, टेस्ट ट्यूब में फिल कर लो आप उसको। तो उसके बाद इस टेस्ट ट्यूब के आप इसको रखो डेसिकेटर में, डेसिकेटर में या ओवन ड्राई में, ओवन ड्राई में जब आप रखोगे वहाँ पर आपको सर्टेन वेट ऑफ सॉलिड मिल जाएगा, एक वहाँ से क्योंकि पानी रिमूव हो जाएगा उसके अंदर से, तो आपको वेट ऑफ सॉलिड मिल जाएगा। तो यहाँ से आपको क्या मिला, बेसिकली इस गैप से आपने जब सैंपल निकाला तो हमने देखा एक एच ई डेप्थ के ऊपर हमें टाइम के साथ एक प्रॉपर चार्ट बनाएंगे, पर्पस क्या होगा चार्ट का वो देखेंगे। जैसे हमने शुरू में क्या किया, हमने इंसर्ट किया पिपेट को इसके अंदर, तो 10 ml से 10 ml का सैंपल रिमूव कर दिया इस डेप्थ से, तो मान लिया ये डेप्थ हमारे पास 10 cm, दिस डेप्थ इज 10 cm, आपने इसमें से पानी रिमूव कर लिया है। अब आपने एक मिनट बाद, क्योंकि आपका ये सोयल सैंपल है तो आफ्टर 1 मिनट कुछ पार्टिकल्स अपनी पोजीशन को डिस्प्लेस करके नीचे आ जाएंगे, कुछ पार्टिकल्स नीचे सेटल हो जाएंगे, ये पार्टिकल नीचे सेटल हो जाएंगे, डिफरेंट साइज ऑफ पार्ट जो अलग अलग साइज है पार्टिकल्स का वो सेटल करते जाएंगे नीचे। तो जो आपने फर्स्ट टाइम में जो पार्टिकल्स लेके गए हो आप, उनका जो साइज था वो बड़ा होगा ऑब्वियस रीजन के कारण, क्योंकि वो सबसे पहले सेटल करेंगे, जो बड़े साइज के पार्टिकल्स हैं वो सबसे पहले सेटल करेंगे। आपने फिर एक मिनट के बाद 60 सेकंड्स के बाद, टाइम इन सेकंड बोल लेते हैं इसको, आपने 60 सेकंड के बाद फिर दोबारा उस डेप्थ के ऊपर से सैंपल को रिमूव किया, टेस्ट ट्यूब में लेके गए, वेट किया उसका, तो आपने अगेन वेट ऑफ सैंपल आपको कुछ मिला यहाँ पे। अगेन आप 60 सेकंड के बाद 10 cm डेप्थ पे आपने अगेन वेट आपको कुछ सोयल का मिला। तो ऐसे करते गए आपने कंटिन्यूसली ये फॉलो किया अराउंड से 5 मिनट, आपने 5 मिनट तक ये कंटिन्यूसली फॉलो किया। तो उसके बाद हम जो यहाँ से क्या कंक्लूड कर सकते हैं, हमें निकालना क्या है ये मत भूलना, ये हमारा टारगेट है ग्रेन साइज डिस्ट्रीब्यूशन निकालना, तो ग्रेन साइज डिस्ट्रीब्यूशन निकालने के लिए हमें निकालना पड़ेगा डी एन परसेंटेज फाइन, और हमें पता है कि स्टोक्स ला की वैलिडिटी भी पता है, और स्टोक्स ला ही मेन है जो इसके अंदर यूज होगा, तो स्टोक्स ला यूज होगा, तो स्टोक्स ला के अंदर साइज ऑफ पार्टिकल था यदि आपको रिमेम्बर हो, वेल टर्मिनल वेलोसिटी होता है जी एस माइनस वन गामा डब्ल्यू डी स्क्वायर बाय 18 म्यू, कॉपी को चेक करो अपने, तो वहाँ पे डी है हमारे पास। यदि हमारे पास सेटलिंग वेलोसिटी है और जी एस है यूनिट वेट है और विस्कोसिटी ऑफ सोयल पता है, विस्कोसिटी ऑफ वाटर पता है, तो हम क्या वहाँ से डी नहीं निकाल सकते, निकाल सकते हैं। तो वेलोसिटी कैसे निकालनी है, जैसे हमें पता होना चाहिए वी एस इक्वल्स टू जी एस माइनस वन गामा डब्ल्यू डी स्क्वायर बाई 18 टाइम्स म्यू,
यहाँ से हम डी निकाल सकते हैं, साइज ऑफ पार्टिकल्स। तो लेकिन उसके लिए वेलोसिटी निकालनी पड़ेगी। वेलोसिटी निकालने के लिए हमें पता है जब टाइम टी इक्वल टू जीरो था, जब टाइम 0 सेकेंड था, एक डेप्थ से हमने कुछ निकाला था, तब वेट हमारे पास मान लिया 2 ग्राम आया था। वेट हमारे पास 2 ग्राम आपको मिला था, बाद में आपको 3 ग्राम मिला एट 10 सेंटीमीटर डेप्थ आफ्टर 60 सेकेंड। तो आपको क्या पता चला, आपका जो वेट है कंटिन्यूसली, एक तो डिफरेंट डिफरेंट मिलेगा, लेकिन यहाँ से आपको पता चला 10 बाई सर्टेन टाइम 60 सेकेंड। क्या किया ये, एच ई बाई टी किया हमने, क्योंकि आपने क्या किया, ये डेप्थ कवर की है उसने। यदि कोई सॉलिड पार्टिकल यहाँ था या फिर यहाँ था, तो 10 सेकंड के अंदर उसने ये डेप्थ कवर की है। तो एच ई हमें पता है 10 सेंटीमीटर, टाइम हमें पता है 60 सेकंड। तो जो उसने डिस्टेंस कवर किया है, जो वेलोसिटी आएगी वो आएगी 10 बाई टाइम, जो ऑक्यूपाई टाइम जो इन बिटवीन फिल हुआ है, मतलब 60 सेकेंड। 10 बाई 60 यहाँ से आ गया हमारे पास, 10 बाई 60 हमको यहाँ से ऑब्टेन हो गया। तो क्या मिल गया यहाँ पे, स्पेसिफिक ग्रेविटी हमें पता है, हमें म्यू हमें पता है, गामा डब्ल्यू पता है, वो है ही हमें 9.8। तो हम यहाँ से साइज ऑफ पार्टिकल्स कैलकुलेट कर सकते हैं। तो हमारे पास क्या आ गया, डी, डी हर बार जो अलोंग, हर बार हमारे पास डी का साइज अवेलेबल हो जाएगा। लेकिन अब बात है हाउ टू कैलकुलेट द परसेंटेज फाइन। परसेंटेज फाइन भी हमें मिल जाएगा, क्योंकि ये जो चार्ट था, ये जो चार्ट था, तो एच ही हमेशा 10 सेंटीमीटर रहेगा, 10 सेंटीमीटर एट टी इक्वल टू 0, वेट था हमारे पास 2 ग्राम, एट टी इक्वल टू 60 सेकंड वेट था हमारे पास 3 ग्राम। तो आपके पास हर बार एक न्यू डेंसिटी मिलेगी। हमें पता था इनिशियल कंसंट्रेशन ऑफ सैंपल, इनिशियल कंसंट्रेशन ऑफ सैंपल डेट इज 50 ग्राम पर लीटर, मैंने आपको बताया था इनिशियल कंसंट्रेशन। अब जो कंसंट्रेशन होगी आफ्टर आफ्टर टी टाइम या फिर आफ्टर 60 सेकेंड, कंसंट्रेशन विल बी, वी हैव 2 ग्राम ऑफ सैंपल, हमें पता था 2 ग्राम ऑफ सैंपल, और पीपेट की हद से हमने 10 ml मेजर किया था। तो ये आ जाएगी आपके पास 2 ग्राम पर 10 ml, 1/5 और 0.2 ग्राम पर ml। तो आपके पास ये क्या आ गया, कंसंट्रेशन आफ्टर 60 सेकेंड। तो इसकी हेल्प से आप परसेंटेज फाइन भी निकाल सकते हो। ऑब्वियसली परसेंटेज फाइन क्या होगा फिर आपका, इट इज द कंसंट्रेशन ऑफ सैंपल, कंसंट्रेशन परसेंटेज फाइन कैसे लिख सकते हो आप, परसेंटेज फाइन लिख सकते हो कंसंट्रेशन एट एच ई डेप्थ, एच ई डेप्थ के ऊपर कंसंट्रेशन। जब बात कर रहे थे हम, ये जो कंटेनर था वाटर फील्ड, यहाँ पे एच ई डेप्थ थी, तो एच ई डेप्थ के ऊपर कंसंट्रेशन एट एनी टाइम टी, एट एनी टाइम टी, एट एनी टाइम टी, दिस विल गिव जस कंसंट्रेशन। और जो हमने यहाँ पर कैलकुलेट भी किया, हम इसका क्वेश्चन कवर करेंगे। मैं एक न्यू प्लेलिस्ट बनाऊंगा जो कन्वेंशनल क्वेश्चंस को कवर करेगी खाली, जैसे आपका एक बोरोपिट प्रॉब्लम का कन्वेंशनल क्वेश्चन था, तो वो भी मैंने आपको जनरली बता दिया था कि भाई कैसे पूछा जाएगा पेपर में कन्वेंशनल में, लेकिन वो आपको क्लियर आइडिया नहीं दे पाता है। तो मैं एक कन्वेंशनल की प्लेलिस्ट भी शुरू करूँगा, जिसमें कन्वेंशनल क्वेश्चन ही बताऊंगा जो आईएएस में पूछे गए होंगे या फिर किसी स्टेट पीएससी में पूछे जाएंगे, जो कन्वेंशनल पेपर लेते हैं आपसे, तो वहाँ पे आपको डायरेक्टली हेल्प मिलेगी। परसेंटेज फाइन क्या आ गया, कंसंट्रेशन एच, कंसंट्रेशन एट एच एट एनी टाइम टी डिवाइड बाई ओरिजिनल कंसंट्रेशन, डिवाइड बाई ओरिजिनल कंसंट्रेशन। तो आपके पास क्या आ गया, परसेंटेज फाइन, तो आपके पास परसेंटेज फाइन आ गया और इफेक्टिव डेप्थ आ गया, तो दोनों चीज हमारे पास मिल गई। तो हमारे पास क्या आ गया, जीएसडी ऑफ द कर्व आ गया। जैसे अब मैं दिखाऊं, ये हमारे पास परसेंटेज फाइन्स एंड वी हैव दिस साइज ऑफ पार्टिकल्स, साइज ऑफ पार्टिकल्स, साइज ऑफ पार्टिकल्स हमने देखा 10 सेकंड के ऊपर। साइज ऑफ पार्टिकल्स हमारे पास क्या होगा,
बिग साइज ऑफ पार्टिकल्स होंगे परसेंटेज फाइन उसके अकॉर्डिंग। देन हमने अराउंड 60 सेकंड के बाद देखा तो परसेंटेज पार्टिकल परसेंटेज साइज ऑफ पार्टिकल्स आपका डिक्रीज हो जाएगा तो आपको उसके कोरस्पॉन्डिंग परसेंटेज फाइन मिलेगा। तो बेसिकली ये था हमारा पिपेट मेथड। एक है हमारे पास हाइड्रोमीटर मेथड जिसके हेल्प से भी हम ग्रेन साइज डिस्ट्रीब्यूशन निकालते हैं। बेसिकली मुझे लग रहा है चैप्टर ये जो लेक्चर है ज़्यादा बड़ा ना हो जाए, तो आई थिंक दिस विल बी इनफ फॉर टुडे एंड आई एम होपिंग टू सी इन द नेक्स्ट क्लास। थैंक यू।